यस मेरा फ़ोन है। थैंक यू। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा भाई, इसकी तारीफ कीजिए। नाइस ऐप्स। जिम वगैरह करते हो हम? जी लग जी रहा है। जिम वगैरह करता है। 3 नंबर बताओ। अभी मीडियम में देखते हैं। হে গাইস, আসসালামু আলাইকুম। অস্ত্রিকশন আপনাদের সবাইকে স্বাগতম। আশা করি সবাই ভালো আছেন, সুস্থ আছেন। আপনার সাথে আমি আছি মিরাজুল ইসলাম থেকে। আজকে অস্ত্রিকশনের মধ্যে আরও একটি প্র্যাঙ্ক ভিডিও নিয়ে আপনাদের সামনে হাজির। আজকে প্র্যাঙ্ক ভিডিও হলো রেটিং গার্লস নাম্বার উইদাউট টক, মানে কথা ছাড়া মুখ বন্ধ থাকবে, ওভার অ্যাক্টিং করে মেয়েদের থেকে নাম্বার কালেক্ট করবে। তো তা নিয়ে আজকের প্র্যাঙ্ক ভিডিওতে আজকে আমরা রিঅ্যাকশন করবো। তো প্র্যাঙ্ক ভিডিওটা অরিজিনাল ভিডিও হচ্ছে ডিসক্রিপশন বক্সে লিঙ্ক দেওয়া থাকবে, সবাই দেখে আসতে পারো। অ্যান্ড আমরা এই যে রিঅ্যাকশন করতেছি, প্লিজ চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করো। প্লিজ সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল অ্যান্ড বেল আইকন ক্লিক করে রাখো, যেন পরবর্তী ভিডিওগুলো সবার আগে তোমরা পেতে পারো। সবাই সাবস্ক্রাইব করো প্লিজ প্লিজ, 1 সাবস্ক্রাইব 1 লাইক প্লিজ। তো রিঅ্যাকশন করতে ভিডিওতে চলে যাই। অ্যান্ড আমরা প্র্যাঙ্ক ভিডিও রিঅ্যাকশন করছি, তোমরা চাইলে দেখে আসতে পারো। গেটিং গার্লস নাম্বার উইদাউট ট্র্যাকিং। তো এই বান্দায় আজকে অ্যাক্টিংটা করবে, কোনো কথা বলতো না, কিন্তু হাত দিয়ে ইশারা করে মেরে মানুষের মতো। তারা কথা বলতে পারে না, আমরা প্র্যাকটিস করে What? নাম্বার Hi. এটাই হলো বুঝতে মেয়েদের তারিখ যত করবা অত মানে ভালো আমার Sorry. তুমি শুনতে হবে। एक मिनट, मतलब भगवान ने जबान नहीं दिया बट ठरकपन तो उतनी की उतनी है ना। এই 2 নাম্বার না, মানে ভিডিওর মধ্যে 2 নাম্বার। हाय। ऐसे बोल नहीं सकते क्या तुम? ओके। यस मेरा फ़ोन है। थैंक यू। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा भाई, इसकी तारीफ कीजिए। नाइस ऐप्स। जिम वगैरह करते हो हम? लग रहा है। जिम वगैरह करता है। 3 नंबर बताओ। अभी मीडियम में देखते हैं। क्या यहाँ क्या कर रही हूँ? ऐसे किसी का वेट कर रहा हूँ। क्यों? आपका आपका क्यों करूँगी मैं? अच्छी लग रही है। थैंक यू। कुछ भी। थैंक यू। क्या लिप्स अच्छे लग रहे हैं। थैंक यू। लेट्स स्पीक फर्स्ट। क्या समझी नहीं, दोबारा बताना। बोल नहीं सकते? हाँ क्या क्या बोल रहे थे? हमारी समझ में कुछ आया नहीं। सर तुम्हारा शिक्षक देखा क्या दिखा रहे हो? क्या दिखा रहे हो? ओह 6 ऐप। अच्छा मैं मेरे लिए क्यों? मैं तो आपको जानती भी नहीं हूँ। क्या चाहिए? फ़ोन नंबर। क्यों फ़ोन नंबर? हम दोनों बात करेंगे। नहीं मैं नहीं देती। पर आप तो बोल नहीं सकते, आप फ़ोन नंबर क्या करोगे? क्या कॉल पे? तो बोल तो सकते नहीं, कॉल पे कैसे बात करोगे?
अच्छा चैट पे, ओके दो। अभी आप खुद ही ओ मांग रहे हो, फिर फोन भाई हटा रहे कैसा हो। मजा चल रहा है। আবার 5টা টিকিট দিয়ে थैंक यू। अब मैं थैंक यू को দেখি कैसे এটা शो দেখি करूं? এই জন্য ঠিক কি নাম্বার নিতে পারে নাই। ठीक है, मतलब ज़्यादा हाइप्ड अप मत हो। সিক্সার দেখা হবে। ও মেরে মেরে টাকা দিয়ে দিল। अच्छी है, लाइक अभी भी मतलब अच्छी है, ज़्यादा खुश मत होना। नहीं नहीं, नो, यू कांट स्पीक। फ़ोन नंबर क्यों चाहिए? टेक्स्ट के लिए इंस्टाग्राम, वाई फ़ोन नंबर? शादी करने का सीन है क्या? नहीं नहीं, फिर चलते जाना है, कहाँ जाओगे? घर में जाओगे? किसके घर में जाओगे? अपने घर में जाओगे? मम्मी पापा नहीं घर पे? नॉटी नहीं, तो बैठे रहो यहीं पे। हम तो কিছু অন্য প্লেসে শুয়ে করা কি অন্য প্লেসে ऐसे क्यों बोल रहे हो? खुद ही फोन नंबर मांग रहे हो? नहीं, अपनी देरी में नहीं, क्यों दूं फोन इरादा नंबर? मेरा इरादा बदले को चलो ठीक है। बदल के आई थिंक यू कैन स्पीक। नहीं, यू कैन टाइप। इट्स इशिता। मेरा नाम तो याद रखोगे ना? पक्का? इशिता गुप्ता 270। नाइस टू मीट यू। मुझे पता चला कि तुम बोल सकते हो, फिर देखना। निकल, पहले फुर्सत में निकल। जा रहे हो सच में? बस बाय। नंबर लाइक তার থেকে কি কোনো নাম্বার কালেক্ট করে नहीं सॉरी सॉरी, नो দেওয়ার আগে মানা नहीं করে ना, नहीं दे सकती नंबर में। কিন্তু আমরা তো নাম্বার নিয়েছি ऐप्स हमारे अच्छे हैं। हाँ अच्छे हो तुम। नहीं, तो बट समझ नंबर नहीं सकते। दे सकती। बाय। ও ভাই এইখান থেকে তো নাম্বার নিল না Hey babe, लाइक हाँ। सीरियसली, मतलब तुम्हें मैं कितनी, मतलब क्या बोलूँ, इतना पागल बना सकते हो तुम मैंने इंसान पागल को। नहीं बनाया मैंने मैं ट्राई कर रहा था कि यार मैं एक्चुअली किसी लड़की को थोड़ा सा इम्प्रेस कर सकता हूँ बिना बोले, विदाउट स्पीक। আরে तो मैंने ट्राई किया और लिटरली यार तुम बहुत ज़्यादा क्यूट हो। और Thank एक्चुअली you. मैं कुछ बताना चाहता गाल खींचना चाहोगे? आई एम नॉट इंटरेस्टेड। ओहो, चल ठीक है। आई एम नॉट इंटरेस्टेड ओके, तो मैं बताना चाहता हूँ आई एम यूट्यूबर और बेसिकली हम इसी टाइप के वीडियोस बनाते हैं और इस Okay. टाइम भी वीडियो बना रहे Prank थे। video. मैं नो प्रैंक नहीं, बस फनी वीडियोस, इसी टाइप के वीडियोस। Okay. तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, देयर इज कैमरा, सामने देख रहे हो? लिटरली Okay. सामने एंड में। हाय। देखो मेरे
मेरा Hi कट चुका to- है अपना नेक्स्ट टाइम कटा नहीं है, कटा नहीं है, वी कैन बी फ्रेंड्स और अच्छे दोस्त रहेंगे अपन लोग और ओके मिलते रहेंगे, सोचूंगा। और तो सोचूंगा, ठीक है चलो ठीक देख है, नाइस टू मीट यू। ओके नाइस टू मीट यू टू। तो यूज़ कर सकते हो वीडियो अपन? हाँ श्योर, ओके थैंक्स, वेलकम, बाय। आई होप गाइस आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। तो क्या करना है यार, वीडियो पे लाइक करने, शेयर करने, सारे दोस्तों को हर जगह शेयर कर देना यार, कीप सपोर्टिंग। और हाँ गाइस यार, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, लव यू। প্লিজ সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল অ্যান্ড ভিডিওটা কার কার ভালো লাগছে কমেন্ট করে জানাও, অ্যান্ড কোন দিকটা কোন পার্ট কোন মেয়েটা দেখতে ভালো লাগছে কমেন্ট করে জানাবো। থ্যাংক ইউ সবাইকে পুরো ভিডিওটা দেখার জন্য। তো গাইস লিঙ্কে আসবে যেদিন সকালে প্র্যাঙ্ক ভিডিও নিয়ে আসবো। থ্যাংক ইউ সবাইকে, ধন্যবাদ। সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল, প্লিজ সাবস্ক্রাইব। সবাইকে ধন্যবাদ, আসসালামু আলাইকুম।